الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بقرہ کی ایک آیت کریم آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو اہل کتاب کے تعلق سے آگاہ کرتے ہوئے فرمایا ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا, کہ اہل کتاب کی یہ خواہش ہے کہ تمہیں ایمان سے پھیر کر کافر بنا دے. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق, حالانکہ ان کے سامنے حق واضح ہو چکا ہے پھر بھی ان کی یہ خواہش صرف اور صرف تم سے بغض و عناد اور حسد کی بنا پر ہے. فعفو واصفحوا حتی یأتی اللہ بأمری, بہرحال عفو درگزر سے کام لو, معافی تلافی سے کام لو, حتی یأتی اللہ بأمری, یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے, اللہ کا حکم آ جائے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, اور یہ بات اپنے ذہن نشین کر لو کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. حضرات, قرآن مقدس میں جن قوموں کا تذکرہ ہمیں بار بار ملتا ہے ان میں دو قومیں ہیں, ایک ہے یہود, دوسری ہے نصارہ, جن کو اہل کتاب بھی کہا جاتا ہے. ان کو اہل کتاب اس بنا پر کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دونوں دو آسمانی کتابوں کی شریعت کے پیروکار ہیں. یہود جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے, موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی آسمانی کتاب تورات کی شریعت کی پیروکار ہے. عیسائی جو عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے, عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی آسمانی کتاب انجیل شریف کی شریعت کے پیروکار ہے. چونکہ یہ دونوں قومیں اصل میں دو آسمانی کتابوں کی پابند قومیں ہیں, اس لیے امت مسلمہ کا ان قوموں کے ساتھ ایک خاص رشتہ ہے. اسی رشتے کے بنا پر اللہ رب العالمین نے مشرکین اور کفار کے مقابلے میں کہا کہ ان کا ذبح کیا ہوا حلال ہے. اگر اہل کتاب صحیح طریقے سے جانور ذبح کرے, ان کا حلال کیا ہوا جانور تم کھا سکتے ہو.
और ये भी कहा वक्ते ज़रूरत अगर इनकी औरत से निकाह करना पड़ जाए, शादी करना पड़ जाए, तो शरीयत ने इसकी भी गुंजाइश रखी है। मक्की ज़िंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्की दौर से गुज़र रहे थे, आपका सामना मुशरिकीन अरब से था, कुफारे अरब से था, तो पूरी मक्की ज़िंदगी में आप देखेंगे मुसलमानों की हमदर्दियाँ हमेशा अहले किताब के साथ रहे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के बाद मदीना आ गए, मदीने के माशरे में यहूदियों के साथ रहने लगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कोशिश की, बहुत चाहा कि ये कौम यहूद के साथ यहाँ पुरअमन ज़िंदगी गुजरे, पर ये कौम जो अम्बिया की कातिल कौम है, दुआत की कातिल कौम है, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने वालों की कातिल कौम है, इसकी साजिशें, इसकी शरारतें दिन ब दिन बढ़ती गई। इनकी शरारतों के बाद, इनकी साजिशों को देखने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म आ गया कि अब तक आप इनकी मुवाफिकत को पसंद करते थे, इन जैसा काम करने को पसंद करते थे, लेकिन चूंकि ये बदकार कौम है, मक्कार कौम है, अय्यार कौम है, इसलिए आज के बाद अब आपको हर मामले में इनकी मुखालफत करनी पड़ेगी। चुनांचे आप देखेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने ही मामलात में, इबादात से लेकर तहजीब व माशरत तक, कितनी ही बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हुक्म सिर्फ और सिर्फ इस बिना पर दिया कि इससे अहले किताब की मुखालफत होती है। आपने कहा ऐसा करो क्योंकि अहले किताब ऐसा नहीं करते हैं, कभी आपने कहा ऐसा मत करो क्योंकि अहले किताब ऐसा करते हैं, क्योंकि इनकी मुखालफत मकसूद है और कयामत तक आने वाले उम्मत मुस्लिमा के एक एक फर्द के लिए, एक एक इंसान के लिए ये सबक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ कर गए कि अगर तुम वाकई सच्चे ईमान वाले हो, नबी से मोहब्बत करने वाले हो, नबी की शरीयत के पाबंद हो, तो हर एक एक अमल में तुम्हें भी उनकी मुखालफत करनी पड़ेगी। उनकी दोस्ती को, उनकी मोहब्बत को अपने दिल में जगह मत देना। क्यों? क्योंकि ये तुमसे जलने वाली कौम है, तुम्हारे खिलाफ साजिशें करने वाली कौम है, और साजिशें भी ऐसी कोई छोटी मोटी नहीं, इतनी बड़ी बड़ी कि दिमाग हैरान हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक साजिश का जिक्र कुरान मजीद में किया है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ गए, मदीना के अंदर जौक दर जौक लोग मुसलमान में दाखिल होने लगे, इस्लाम में दाखिल होने लगे, मुसलमान होने लगे, तो उनको इस्लाम से रोकने के लिए इन अय्यारों ने क्या साजिशें की? आपस में मशवरा किया, कहा देखो जी, अरब के लोग हमें इल्म वाला समझते हैं, हमें पढ़ा लिखा समझते हैं, साहब इल्म फजल समझते हैं, समझदार समझते हैं, इसलिए ऐसा करो, सुबह सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ और इसका खूब प्रचार करो, खूब ऐलान करो, और जब शाम हो जाए तो इस्लाम से मुर्तद हो जाओ। एक साजिश के तहत मुसलमान होते, इस्लाम में दाखिल होते सुबह सुबह, और शाम होते होते इस्लाम से फिर जाते। मकसद क्या था? मकसद यह था कि अरब के सादा लोह लोग जो इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं वो इनको देखकर अपने कदम पीछे हटा ले। ये कहे कि ये अहले किताब जो हमसे ज्यादा अकलमंद है, हमसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं, इस्लाम में गए तो थे लेकिन 24 घंटे भी इस्लाम में, इस्लाम पे कायम नहीं रहे, और शाम होते होते अपने मजहब में पलट आए। इसका मतलब यह है कि इस्लाम के अंदर जरूर कोई ना कोई कमजोरी है जो हमें नहीं मालूम। ये मैसेज दुनिया वालों को देना चाहते थे
ये असर दुनिया वालों को देना चाहते थे और ये साजिशें दिन रात उनकी थी इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें मुतनब्बे किया कि जिंदगी में कभी भी किसी भी सतह पर उनको खुश करने की कोशिश मत करना, ऐसा काम मत करना कि वो तुमसे राजी हो जाए। और याद रखो, वलन तरजा अनकल यहूद वलन नसारा, ए उम्मत मुस्लिमा के अफराद, तुम कुछ भी कर लो, कितनी भी कोशिश कर लो, ये तुमसे राजी नहीं हो सकते, ये तुमसे खुश नहीं हो सकते। इनको राजी करने का, इनको खुश करने का बस एक ही रास्ता है, हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, अपने इस्लाम को छोड़कर उनके मजहब में दाखिल हो जाओ, वो तुमसे खुश हो जाएंगे, तुमसे राजी हो जाएंगे। आज हमारी नस्लें अपने कौल, अपने फेल, अपने अमल के जरिए उनको खुश करने में लगी हुई है। वो कौम जिसने हमारे नबी को नहीं बख्शा, हर हर कदम पर हमारे दीन को, हमारे इस्लाम को दागदार करना चाहा, हम उनके तौर तरीके और तर्ज अमल को इख्तियार करते हैं और उस पर फख्र करते हैं। कभी सहाबाए किराम की सीरत का मुताला करके भी देखिए कि इन मक्कारों के साथ, इन दीन के दुश्मनों के साथ, नबी के दुश्मनों के साथ उनका तर्ज अमल कैसा रहा। काब बिन अशरफ, बहुत बड़ा मुतासिब किस्म का यहूदी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े दुश्मनों में से एक, जो खुद भी दुश्मनी करता था और अपने, उसके पास जाता, मदीना से कभी मक्का जाता, कभी कुर्बो इलाके का सफर करता, सिर्फ इसलिए ये तलाश करने के लिए, ये देखने के लिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन कौन है, उससे दोस्ती करके फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाता था। इस्लाम के खिलाफ तानेबाजी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नाजेबा तफसरे, मुसलमान औरतों के खिलाफ वाहियात किस्म के अशआर, गंदे अशआर जिसे सुनकर शर्म आ जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तंग आकर, परेशान होकर एक दिन आपने कहा, है कोई हमारी जमात में, है कोई हमारे सफ में जो मेरे इस दुश्मन का काम तमाम करे, इसकी खबर ले। मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह तआला खड़े हुए, कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप चाहते हैं कि मैं इसका काम तमाम करूं, दुश्मन इस्लाम का, मैं इसकी खबर लूं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बिल्कुल जाओ। कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आदमी हर तरह से मजबूत है, इसके सामने कोई ना कोई साजिश करनी पड़ेगी, और ये भी मुमकिन है कि आपके खिलाफ गलत बयानी करनी पड़ेगी, क्या इसकी छूट है कि आपके बारे में ऐसी बातें करूं जो नहीं करनी चाहिए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बिल्कुल जाओ। मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह तआला ने चार पांच लोगों की जमात बनाई, सबको आगाह किया, सबको बतलाया, मकसद ये है, हमें ये करना है। मोहम्मद बिन मसलमा काब बिन अशरफ के पास गए और जाकर कहा, देखो जी, ये साहब जो है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें बहुत परेशान कर रखा है, जब देखो कुछ ना कुछ मुतालबा करते रहते हैं, कभी इसका, कभी उसका, कभी इसका, कभी उसका। काब बिन अशरफ सुनकर खुश हुआ, कहा कि अभी तो कुछ नहीं हुआ, अभी आगे आगे देखो और क्या क्या होता है, और तुम परेशान हो जाओगे, उकता जाओगे, साथ छोड़ दोगे उनका। मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा, चूंकि अब हम उसके ताबेदार बन चुके हैं, उसके मानने वाले बन चुके हैं, तो बीच में साथ छोड़ना अच्छी बात नहीं है, जब तक ये ना देख लें कि उनका अंजाम क्या होता है। कहा, अच्छा। कहा, मैं आपसे, आपके पास एक काम से आया हूँ, वो काम ये है कि कुछ अनाज मुझे कर्ज के तौर पर दे दीजिए, जब हो जाएगा मैं आपको वापस कर दूंगा। काब बिन अशरफ ने कहा कि दे तो दूंगा, लेकिन कुछ ना कुछ मेरे पास गिरवी रखना पड़ेगा, जमानत के तौर पे रखना पड़ेगा, तब दूंगा। कहा, क्या रखना पसंद करेंगे? कहा, अपनी बीवियों को रख दो,
कहा आपके पास, आप तो इतने हसीन जमील और खूबसूरत आदमी हैं, हम अपनी बीवी नहीं छोड़ सकते आपके पास। कहा ऐसा करो, बेटों को छोड़ दो, अपने बेटे को छोड़ दो। कहा हम ऐसा भी नहीं कर सकते, क्योंकि बाद में लोग उसको ताना देंगे कि तेरे बाप ने थोड़े से अनाज के एवज तुझे गिरवी रख दिया था। ऐसा कीजिए, मैं अपना हथियार आपके पास रख दूंगा, मैं अपना हथियार रात में आऊंगा और आपके पास रख दूंगा। ये बात करके चले गए। अब रात में इनको आना था, काब बिन अशरफ शक नहीं कर सकता कि हथियार लेके क्यों आए। उधर अबू नाइला रजी अल्लाह ताला वो भी काब बिन अशरफ के पास आए और इसी तरह की बातें की कि जब से ये आदमी आए हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें आजमाइश में डाल रखा है, इनकी वजह से सारा का सारा अरब हमारा दुश्मन हो चुका है, आए दिन इनके मुतालबात होते रहते हैं। कहा कि देखिए, मैं हूं और मेरे अलावा कुछ और भी मेरे दोस्त हैं जो इस तरह के ख्यालात रखते हैं, आप कुछ कर्ज दीजिए उनको, उन पर एहसान कीजिए। कहा हाँ बिल्कुल, जब तुम लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐसी बातें कर ही रहे हो तो बिल्कुल तुमको जरूर दूंगा। कहा ठीक है, मैं कुछ आदमियों को रात में लेकर आऊंगा, कुछ अपने दोस्तों को रात में लेकर आऊंगा। कहा ठीक है, चले गए। जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहां तक तो कामयाबी मिल गई, उसको मुतमईन करके हम आ गए हैं, आगे के लिए आप दुआ कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जाओ, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम सबकी मदद करेगा। ये पांचों की पांचों जमात काब बिन अशरफ के पास पहुंचे, आधी रात गुजरने के बाद उसके किले के पास बाहर जाकर खड़े हुए, बहुत जोरदार आवाज में काब का नाम लेकर पुकारा। काब बिन अशरफ नई नवेली दुल्हन को छोड़कर खड़ा हुआ, बाहर आने लगा। दुल्हन ने कहा कहाँ जा रहे हैं, बाहर क्यों जा रहे हैं? कहा अरे ये मेरे दोस्त आए हैं, रात में मेरे पास आए थे, वादा करके गए हैं, मुझसे कुछ लेने के लिए आए हैं। बीवी ने कहा मेरी राय ये है आप बाहर ना जाइए, ये तो ऐसी आवाज आ रही है, इस आवाज से खून के टपकने की बू आ रही है मुझे, ये ऐसी आवाज सुन रही हूं जिससे खून की महक आ रही है, मेरी राय यह है कि आप ना जाए। कहा बेवकूफ औरत कैसी बात करती है तू, ये हमारे दोस्त हैं, मुझसे कर्ज लेने आए हैं, और शरीफ आदमी को किसी काम के लिए बुलाया जाए वो जरूर जाता है। निकला घर से बाहर, मुलाकात हुई, सहाबा ने कहा बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई है, बहुत दिनों से, काफी दिनों से कोई बात नहीं हुई है, चलिए थोड़ा चहलकदमी भी हो जाए या कुछ बातचीत भी हो जाए। कहा हाँ बिल्कुल चलो। काब बिन अशरफ सहाबाए किराम की जमात के साथ आगे आगे चलने लगा। अबू नाइला ने अपने साथियों से कह रखा था ये खुशबू में हर वक्त मुअत्तर रहता है, मैं इसके सर को पकड़कर सूंघूंगा और जब देखना कि मैंने इसके सर को मजबूती से पकड़ लिया तब इसका काम तमाम कर देना। बातचीत होती रही, चलते भी रहे। अबू नाइला ने कहा आज तो मैंने ऐसी खुशबू देखी है, ऐसी खुशबू सूंघी है कि इससे पहले मैंने कभी ऐसी खुशबू सूंघी ही नहीं। अब ये फख्र से चौड़ा हो गया। कहा हाँ हाँ, मेरे पास अरब की ऐसी औरत है जो हर वक्त खुशबू में मुअत्तर रहती है। कहा अगर आप चाहें एक बार सूंघ लूं। सर को झुकाया, सहाबा ने सूंघा, एक दूसरे को कहा भाई तुम भी सूंघ लो, सबने सूंघा। फिर थोड़ा सा आगे गए, अबू नाइला ने कहा खुशबू इतनी अच्छी है दिल नहीं भरा, अगर आपकी ख्वाहिश हो एक बार और सूंघ लूं। कहा बिल्कुल। सर को झुकाया, सर के बाल को पकड़ा अबू नाइला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, खुद भी सूंघे और अपने साथियों को भी सूंघाया। अब दो बार ये कर चुके, अब ये काब मुतमईन हो गया। अब तीसरी बार थोड़ा आगे चले, कहा उफ
आप इतनी अच्छी खुशबू आज लगाए हुए हैं ना, बार बार सूंघने को दिल कर रहा है। ऐसी खुशबू तो हमने कभी सूंघी नहीं, दिल ही नहीं भर रहा। अगर आप चाहे, आपकी इजाजत हो तो एक बार बस और सूंघा दीजिए। कहा बिल्कुल। सर को तीसरी बार पहले के मुकाबले में ज्यादा नीचे झुकाया। अबू नाइला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनके उसके बालों को जबरदस्त तरीके से पकड़ा, खुशबू सूंघी, सबको सुंघाया और कहा आओ अल्लाह के इस दुश्मन का काम तमाम करो। पिल पड़े सहाबा, लेकिन इतना मजबूत था, इतना ताकतवर था, इतना कवि था, फिर भी उसका कुछ नहीं हुआ। मोहम्मद बिन मसलमा ने देखा कि ये बच निकला है, उसके पेड़ों के पास अपनी कोदाल लगा के उस पर चढ़ के बैठ गए, तब जाकर दीन के इस दुश्मन का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुश्मन का काम तमाम हुआ। सहाबा किराम खुश होकर आए। कहने का मतलब मेरे भाइयों ये है कि सहाबा किराम जब उनको मालूम हुआ ये दीन का दुश्मन है, नबी का दुश्मन है, उनकी नकाली करने की बात तो छोड़िए, उनकी पैरवी करने की बात तो छोड़िए, उनको ऐसा सबक सिखाया कि कभी दुश्मनी करने के लायक ही नहीं बचा। आज हम उसी कौम की पैरवी में लगे हुए हैं, उसी कौम की नकाली में लगे हुए हैं जो कदम कदम पर उसने हमें और हमारे दीन को नुकसान पहुँचाया। ये फरवरी का महीना है, इस महीने की 14 तारीख को यौमे मोहब्बत के तौर पे मनाया जाता है। बेशर्मी, बेगैरती, बेहयाई को अंजाम देता है। और अफसोस की बात तो ये है, गैर मुस्लिमों के साथ साथ हमारे मुस्लिम बच्चे, हमारी मुस्लिम बच्चियां, वो भी इस गंदे तालाब में गोता लगाते हुए नजर आते हैं। और सिर्फ यही नहीं, इस जैसे और ना जाने कौन कौन से डे हैं, रोज डे, परपोज डे, चॉकलेट डे, स्लेप डे, थप्पड़ मारने का दिन भी, अल्लाह पर क्या हो गई हमारी अकल। एक दोस्त दूसरे दोस्त को जोरदार तमाचा, झन्नाटेदार तमाचा गिफ्ट करता है, पीछे से आया, अचानक थप्पड़ मारा, गाल पकड़कर बेचारा नीचे बैठ गया, गुस्से में उठा, थप्पड़ मारने में वाले ने कहा हैप्पी स्लेप डे। अब यह गुस्सा नहीं कर सकता, अब गुस्सा नहीं कर सकता ये, अब इसका गुस्सा खत्म, क्योंकि आज तो थप्पड़ खाने का ही दिन है। यह है हमारी अकल। और इस चीज को लेकर औलाद वालिदैन की बागी हो रही है, वालिदैन की नाफरमान हो रही है। मेरे भाइयों, गलती यहां पर पूरी की पूरी हमारी है, हमारे वालिदैन की है, हमारे वालिदैन की वो गलती जो बचपन में हमने बच्चे को यह कहकर छोड़ दिया कि अभी बच्चा है, आगे चलकर खुद सही हो जाएगा, खुद संभल हो जाएगा, सही क्या होगा, आगे चलकर ऐसा कदम उठाता है कि मां बाप को सर उठाने के लायक नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में मेरे भाइयों, जिम्मेदारी है हर मां बाप की, अपने बच्चों पे नजर रखो। आपका लाड अपनी जगह, आपका प्यार अपनी जगह, आपकी मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन अपने बच्चों पे एहतसाबी नजर रखना ना भूलो, क्योंकि आप जानते हैं, आपने सुन रखा है, कल हश्र के मैदान में औलाद के ताल्लुक से भी, औलाद के बारे में भी हर वालिदैन से सवाल होना है। अपने औलाद की परवरिश कैसे की, अपने औलाद को तालीम कैसे दी, अपने औलाद को माहौल कैसा दिया। अगर हमने गफलत की तो ये गफलत हमें और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन की गिरफ्त और पकड़ में डाल सकते हैं। ज़रूरत इस बात की है मेरे भाइयों, खुद भी संभालना है, अपने माहौल को भी संभालना है, अपनी औलाद को भी संभालना है। अल्लाह ताला हम सब की इस्लाह फरमा दे, पूरी मिल्लत इस्लामिया की इस्लाह फरमा दे, हमारी नौजवान नस्लों की इस्लाह फरमा दे, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, मुल्क में अमन अमान कायम फरमा, जो बीमार है उनको शिफा अता फरमा, जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, जब हमारा खात्मा हो ईमान बिल खैर पे हो, वो मा अलैना इल्लल